हाय दोस्तों, मैं डॉक्टर नूरुल मेरे कोलकाता होम्योपैथिक टिप्स के एडवांस होम्योपैथी में आप सबों का स्वागत है। वेलकम है दोस्तों। मैं आज होपिंग कफ का डिस्कशन और उनका एक्सप्लेन आप सबों के सामने लेके आया हूँ। दोस्तों, होपिंग कफ हमारे समाज में आज के डेट में ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है और बहुत ही तकलीफदा प्रॉब्लम है। स्पेशली बच्चों में या ओल्ड एज में ये प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा तकलीफदा होता है। तो दोस्तों, लीजिए हम शुरू करते हैं। जो भी हमारे चैनल से नए दोस्त जुड़े हुए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और राइट साइड ऊपर वाले बेल आइकन को दबा दें और शेयर करें, लाइक करें, कमेंट में ज़रूर करें। दोस्तों, होपिंग कफ ये बहुत ही तकलीफदा प्रॉब्लम होता है, तो जिनके लिए हम होम्योपैथिक बहुत ही एक्सीलेंट और बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन आप सबों के सामने लेके आया हूँ। होम्योपैथी का ये मदर टीजर फॉर्म में बहुत ही टॉप और बहुत ही अच्छा रिजल्ट होता है, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन होता है। नंबर 1 गोल्डन मेडिसिन जस्टेसिया मदर टीजा अगर बच्चों में 4-4 बूंद दिन में 3 मरतबा करके दिया जाए आधा कप पानी में, और एडल्ट पर्सन में अगर 8-8 बूंद दिन में 3 मरतबा करके दिया जाए 10 दिन, तो ये बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही एक्सीलेंट रिजल्ट देता है। दोस्तों, नंबर 2 गोल्डन मेडिसिन थाइमस मदर टीजा। ये थाइमस मदर टीजा बच्चों में 4-4 बूंद दिन में 3 मरतबा करके आधा कप पानी में या 1 चम्मच में 4-4 बूंद दिया जाए दिन में 3 मरतबा, या ओल्ड एज में ये 8-8 बूंद दिन में 3 मरतबा करके दिए जाए तो बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही एक्सीलेंट रिजल्ट देता है। दोस्तों, इनका नंबर 3 गोल्डन मेडिसिन है बैकोप्पा मदर टीजा। बैकोप्पा मदर टीजा ये बच्चों को 4-4 बूंद दिन में 3 मरतबा 1 चम्मच में 4-4 बूंद दिया जाए, और ओल्ड एज में 8-8 बूंद दिन में 3 मरतबा या 4 मरतबा 15 दिन तक दिया जाए। ये बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही एक्सीलेंट रिजल्ट देता है। स्पेशली ये होपिंग कफ के लिए ये तीनों मदर टीजा होम्योपैथिक मेडिसिन अगर यूज़ किया जाए तो बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही अच्छा वर्क करता है। तो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आप सबों को अच्छा लगे, इन्फॉर्मेटिव मालूम हो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा देना ताकि हर अपडेट आपको मिलता रहे। शेयर करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर करें। अब तक के लिए इतना ही। फिर अगले एक नया वीडियो में आप सबों से ज़रूर मिलेंगे। जय हिंद, खुदा हाफिज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग।